In part first, we read that a child took birth. Astrologer predicted about him that he would die with her in some specific manner, and also further told that child had took birth in bull star, and the bull have enmity with the tiger, and tiger have enmity with the bull. Means there is the enmity between bull and tiger. So one day tiger would be cause of the accidental death of the child when he would be an adult person. अब आवाज आ रही है क्लियर? अब आ गई क्लियर? तो जब एस्ट्रोलॉजर ने प्रेडिक्ट किया, then suddenly that 10 days child spoke out that it is certain that everyone who had taken birth on the earth, who has taken birth on the earth, is die one day. What is strange in this? And further that child said that, tell me the manner in which I would die, then it would be some specific sense. Then narrator, astrologer told him that he would die by a meeting of the accidental death with the tiger. And thus para first ends, now para second starts. Second. The crown prince Jang Jang Bahadur grew taller and stronger day by day. कह रहे कि क्राउन इस राजा प्रिंस जो था जंग जंग बहादुर ग्रीव टॉलर एंड स्ट्रॉन्गर डे बाय डे मींस डे बाय डे विद द पैसेज ऑफ टाइम दैट प्रिंस दैट लिटिल चाइल्ड बिकेम एन एडल्ट एंड दस ही बिकेम अ किंग नो अदर मिरेकल मार्क्ड हिज चाइल्डहुड डेज अपार्ट फ्रॉम द इवेंट ऑलरेडी डिस्क्राइब्ड एंड देयर वाज इन हिज लाइफ नो एक्सीडेंट नो अपॉर्चुनिटी other than one thing which had been predicted at the time of his birth. Narrator कह रहे हैं कि जब बच्चा जन्म लिया था उस समय जो भविष्यवाणी की गई थी उसके सिवा और कोई मिरेकल घटित नहीं हुआ, कोई मिरेकल नहीं हुई, लोग उसी मिरेकल के बारे में सोचते रहते थे. The boy drank the milk of an England cow. When that child grew or had grown, he started to take drink milk of the cow brought up by English nanny and his dai, you can say in Hindi, was an English dai, English nanny, tutored in English. He was taught in English by an Englishman, saw nothing but English films. Even child saw nothing, only he saw the English thing, he accept English. Each and everything was prohibited for him. Exactly as the crown princes of all the other Indian states did. In same way, means in other words, Nata is saying that that child was nourished and fostered in same way as the other Indian princes were nourished at that time. When he came of age at 20, जब वह 20 साल की उम्र का हुआ, means he reached at the age of 20, the state which had been with the court of wards until then came into his hands. At the age of 20, that child became his king of his kingdom. But everyone in the kingdom remembered the astrologer's predictions. Many continued to discuss the matter. Slowly it came to the Maharaja's ear. Now that child became king, he started to take interest in courteous works and kingdom, in his kingdom. Thou courtiers used to talk on the past prediction by the astrologer related to that child, that king. And this statement, this rumor came into the ear of the narrator. अचानक यह भविष्यवाणी, यह आवाज जो है उस बच्चे का जो कि अब राजा बन चुका था उसके कान तक पहुंची. There were innumerable forests in the Pratibandhapuram state. Though he was king of Pratibandhapuram
and in the Pratibaram Pratibandapuram, lot of forests were there, innumerable, uncountable, and every forest had lot of tigers. So there was great opportunity to kill for that king all tigers which were the enemy of the bull, that is the king. They had tigers in them. The Maharaja knew the old saying, you may kill even a cow in self-defense. And that child, that king, had heard from his childhood that one can kill even a cow in his self-defense. अपने रक्षा में जान बचाने के लिए कोई एक गाय को भी मार सकता है, यह उस महाराजा ने सुना था। ऐसा क्यों है? क्योंकि गाय को धर्म की चीज मानता है, गाय को मारना पाप है हिंदू धर्मों में। प्रतिबंधपुरम सुनने से ही हिंदू नाम है। राजा हिंदू था, हिंदू धर्म में आस्था था, हिंदू धर्म में गाय को बहुत बड़ा स्थान दिया गया, उसे थोड़ा सा भूख प्यास भी धर्म के विरुद्ध, उसे एकदम पेट भरे रहो, खिलाए रहो। तो ये कह रहा है कि जिसे एकदम भूखा रखना पाप है, उसे अपनी आत्मरक्षा में मार सकते हो। तो यहाँ तो बाघों से मुझे खतरा है, मैं तो ना जाने कितने बाघों को मार सकता हूँ। व्हाट इज प्रॉब्लम इन दिस? देयर कुड सर्टेनली बी नो ऑब्जेक्शन टू किलिंग टाइगर्स इन सेल्फ डिफेंस। द महाराजा स्टार्टेड आउट ऑन द टाइगर हंट। स्टार्टेड आउट मीन्स वेंट आउट, स्टार्ट टू किल द टाइगर्स इन हिज सेल्फ डिफेंस मीन्स ही हैड हर्ड दैट वन डे a tiger would be cause of his accidental death. So he decided that if he would kill all the tigers, 100 tigers, because prediction was that 100 tiger would kill him one day, would be cause of his accidental death. So he decided to kill 100 tigers with his hands. Ne decide kiya ki apne jungle mein 100 tigeron ko marunga chahe jo ho. The Maharaja was thrilled beyond measure when he killed his first tiger. Thrilled means एकदम चरमोत्साह, चरमोत्साह यानी उत्साह का जो चरम होता है, उस तक खुश था king, that prince, because he had killed his first tiger of his life. अपने जीवन का पहला टाइगर बाघ उसने मारा था, यानी अपने मृत्यु का पहला स्टेप वह चढ़ चुका था, एक स्टेप समाप्त कर चुका था। इस वजह से पहला टाइगर भी मार करके वह राजा बड़ा ही खुश और प्रफुल्लित था। He sent for the state astrologer and showed him the dead beast. Beast में जंगली जानवर। And after killing his first tiger, महाराजा sent that dead tiger to the astrologer and said that, look Mr. Astrologer, I had, means Maharaja had killed one tiger, that was the cause of his death. What do you say now? He demanded. And then he said that, I don't know beta, aur sab kahan par hain, ab jahan hain hain, aap padhiye abhi, video bhi ban raha hai na, please. What do you say now? He demanded. उसके बाद महाराजा ने भेज कर कहा कि अब तुम क्या कहते हो, बताओ आगे की भविष्यवाणी क्या है। योर मैजेस्टी मे किल 99 टाइगर्स एग्जैक्टली द सेम मैनर, बट द एस्ट्रोलॉजर ड्रॉल्ड ड्रॉल्ड मींस स्टॉप्ड इन मिड, इंटरप्टेड हिज लैंग्वेज हिज वॉइस। एस्ट्रोलॉजर भविष्यवक्ता सर दत्त, महाराज तुम 99 टाइगर मार सकते हो, यू मे किल 99 टाइगर, but you would not be able to indirectly, though he drawled, that is stopped by saying only 99 tigers, but indirectly he wanted to say that you may kill 99 tiger, but at least 100th tiger would be cause of your death, because you belong to the bull stars and tigers are the most important enemies for bull, so your death with a bull is most necessary, inevitable, you will die only and only by an a tiger. So 99 तो आप मार सकते हो, but 100 में doubt है, आप नहीं मार सकते। This was the indication of the astrologer towards the king. But what speak without fear? When astrologer drawled, that is interrupted his voice due to fear, king ordered him to explain each and everything clearly without realizing a little bit fear in his mind. But you must be very careful with 100 tigers. Then
Ashwara said that, okay, you may kill 99 tiger, but it is inevitable that you would be killed by 100th tiger. So you must be cautious and careful from your 100th tiger. What if the 100th tiger were also killed? Then king asked, what? Then king said or asked to the astrologer that, what would you do if king would kill the 100th tiger also? उसने कहा कि अगर मैं 100 टाइगर को भी मार दूं तो भाई सबकता तुम क्या करोगे, बताओ, टेल मी। देन आई विल टियर अप, टियर टॉर टॉर्न, फाड़ना। देन एस्ट्रोलॉजर सेड दैट इफ यू वुड बी एबल टू किल 100th टाइगर देन श्योरली आई वुड टियर ऑफ माय पेजेज ऑफ द एस्ट्रोलॉजी, सेट फायर टू देम, मतलब मैं जो खगोल शास्त्र की मेरी किताबें हैं उन्हें फाड़ दूंगा, उनमें आग लगा दूंगा। एंड आई शैल कट ऑफ माई टफ्ट, क्रॉप माई हेयर शॉर्ट एंड बिकम एन इंश्योरेंस एजेंट, और कहा कि मैं अपने टफ्ट काट दूंगा, अपने हेयर काट दूंगा एंड बिकम एन इंश्योरेंस एजेंट, और इंश्योरेंस एजेंट बन जाऊंगा, एस्ट्रोलॉजी छोड़ दूंगा। द एस्ट्रोलॉजर फिनिश्ड ऑन एन इनकोहेरेंट नोट। पार्ट थर्ड। From that day onwards, it was celebration time for all the tigers inhabiting Pratibandhapuram. उस दिन से और आगे से, it was a celebration time for all the tigers inhabiting Pratibandhapuram. उस दिन से और उसके आगे से जो tigers थे जो Pratibandhapuram में रहते थे जंगलों में, उनके लिए बड़ी खुशी का और अच्छे दिन आ गया, celebration का दिन आ गया। The state banned tiger hunting. उनके लिए celebration का day क्यों आया? क्योंकि जो राज्य था यानी जो राजा था, इनकोहेरेंट मीन्स असंगत, मतलब एक तरह से उदासीन हो जाना, दैट इज कॉल्ड इनकोहेरेंट, यानी राजा ने कहा कि मैं अपनी मूछें कटवा दूंगा, सब बाल चिथड़ा मेरा सब काट पीट दूंगा, एस्ट्रोलॉजी अपनी जला दूंगा बुक, इस तरह से ऐसा कहकर वह उदास होकर चला गया, उदासीन होकर। उसके बाद टाइगर्स के लिए सेलिब्रेटिंग दिया गया, क्यों? क्योंकि अदर्स भी जो थे टाइगर्स का शिकार करते थे, लेकिन जब स्वामी टाइगर के मारने की बात हुई तो राजा ने एक ऑर्डर पास किया। व्हाट वाज दैट ऑर्डर? दैट ऑर्डर वाज दैट नो वन वुड किल एनीवन ऑफ टाइगर एक्सेप्ट द किंग, मींस हंटिंग ऑफ टाइगर्स वाज प्रोहिबिटेड फ्रॉम द साइड ऑफ द किंगडम, एंड इफ एनीवन वुड हंट नोविंगली और अननोवनी इवन अ टाइगर, इवन एनीवन वुड स्क्रैच मार्क, गिव मार्क ऑफ स्क्रैच ऑन एनी टाइगर, then he would be punished, he would be fined, he would be prisoned forever and ever in the prison. Means, आदेश दिया गया कि कोई टाइगर सब नहीं मारेगा सिवाय राजा के, अगर अनजाने भूले भटके से भी यहाँ तक कि खरोच भी किसी टाइगर को आ गई किसी अनजान के द्वारा सिवाय राजा के, तो उसकी संपत्ति जब्त कर ली जाएगी, उसे जेल भेज दिया जाएगा, उसे सजा याफ्ता होगी, आजीवन कारावास तक हो जाएगा, लेकिन कोई भी सिवाय राजा के नहीं छू सकता टाइगर्स को, यहाँ तक कि आंख उठा करके भी नहीं देख सकता, आन है, ठीक है। The statement tiger hunting by anyone except the Maharaja proclamation was issued to the effect that if anyone dared to fling so much as a stone at a tiger, all his wealth and property would be confiscated. The Maharaja would, he would attend to all other matters only after killing the 100 tigers. Initially, the king seemed well set to realize his ambition. These both passages are same, saying that Maharaja took oath that he would observe and handle any type of matters of the kingdom only after hunting of the tiger. Means he decided that he would kill at least one or more than 2-3, whatever be the number of the tigers one day. Means no one day will go empty without the hunting of the tigers. He decided to hunt tigers every day to complete the number of the 100th. Swami Sankhya ko complete karne ke liye usne decide kiya ki wo kisi bhi kimat mein 100 tiger ko marega, roz marega, aur marne ek do shikar karne kuch samay shikar karne ke baad hi samraj ka adar karyabhar dekhega, anyatha nahi dekhega. Nor that he faced no dangers. There were times when the bullet missed its mark, the tiger leaped upon him and he fought the beast
with his bare hands. This time it was the Maharaja who won. Whenever Maharaja went on hunting, he shot the tigers through arrow, through the gun. But where was the instrument there with him in his hand? Sometimes he killed tigers easily. Sometimes what happened? Shot missed over the tiger, on the tiger. And thus tiger took opportunity to attack on the king. Yet king fought bravely with those tigers and defeated them and thus achieved the won victory. ये पैसेज कह रहा है कि जब से महाराजा शिकार करना शुरू किए तब से कई ऐसे मौके आए जहां तीर से, कभी बंदूक से, कभी गोली से उन्होंने टाइगर्स को मारा, वो मर गए। कभी कभी ऐसा हुआ कि शॉट मिस कर गया और मिस करते ही शॉट वह टाइगर जो है इनके ऊपर अटैक कर दिया। अब वहां पे ये बाई हैंड उस टाइगर से लड़े, उन्हें डिफीट किए और जीत हासिल की। इतने बहादुर, इतने पराक्रमी, पावरफुल थे। एट अनदर टाइम ही वॉज इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज थ्रोन। देयर वॉज वन टाइम वेयर सडनली सच अनलक और बैड लक केम इन द लाइफ ऑफ महाराजा दैट ही वॉज अबाउट टू लूज हिज थ्रोन। एक समय दुर्भाग्य ऐसा है टाइगर हंटिंग के टाइम में ही कि उसे अपनी गद्दी गंवाने का डर हो गया। ऐसा हुआ कि गद्दी ही उसका साम्राज्य ही चला जाएगा अंग्रेजों के हाथ में। और वह स्थिति क्या थी? अ हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर विजिटेड प्रतिबंधपुरम। एक ब्रिटिश ऑफिसर था हाई रैंक का, वो प्रतिबंधपुरम गया घूमते घामते मौज करते वाटे भर भी दिया। ही वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ हंटिंग टाइगर्स। उसे टाइगर्स का शिकार करने का बड़ा शौक था। एंड फॉन्डर ऑफ बींग फोटोग्राफ्ड विद द टाइगर्स ही हैड शॉट। और उसके पास फाउंडर शौक भी था, वह शौकीन था कि जिस टाइगर को वह मारा हो उसके साथ उसकी सेल्फी भी हो जाए, फोटो भी हो जाए। एज यूजुअल हमेशा की तरह ही विश्ड टू हंट टाइगर्स इन प्रतिबंधपुरम। हमेशा की तरह ही वांटेड टू हंट टाइगर्स इन ऑफ प्रतिबंधपुरम। बट द महाराजा वाज फर्म इन हिज रिजॉल्व डिसीजन। रिजॉल्व मींस डिसीजन, जो उसका दृढ़ निश्चय था, फर्म डिसीजन था महाराजा का, उसमें वह दृढ़ रहा। कहा नहीं, मेरे सिवा कोई टाइगर नहीं मारेगा जब तक मेरे हंड्रेड्स नहीं पूरे हो जाते हैं। ही रिफ्यूज्ड परमिशन। महाराजा ने शिकार करने से उस अंग्रेज अधिकारी को मना कर दिया। आई कैन ऑर्गेनाइज एनी अदर हंट, यू मे गो ऑन अ बोर हंट, यू मे कंडक्ट अ माउस हंट, यू वी आर रेडी फॉर अ मॉस्किटो हंट, बट टाइगर हंट दैट्स इम्पॉसिबल। महाराजा सेड, ओ ब्रिटिश रूलर, ओके इफ यू वॉन्ट टू हंट देन ओके यू मे हंट, बट एक्सेप्ट टाइगर। यू मे हंट बोर, मॉस्किटो, अदर टाइप ऑफ हंटिंग, बट यू आर टोटली प्रोहिबिटेड फ्रॉम द हंटिंग ऑफ द टाइगर। मीन्स टाइगर हंटिंग इज टोटली प्रोहिबिटेड फॉर यू। दिस वॉज द डायरेक्शन ऑर्डर फ्रॉम द साइड ऑफ द महाराजा टू दैट ब्रिटिश रूलर। एंड ऑन दिस ऑर्डर एंड फर्म डिसीजन दैट ब्रिटिश रूलर गॉट एंग्री। वह भड़क उठा, गुस्सा हो गया, क्योंकि उसे तो अपने भी मर्जी करने थे, उस बेचारे की बेइज्जती हो गई भाई। The British officer secretary sent word to the Maharaja through the Diwan that the Durai himself did not have to kill the tiger. The Maharaja could do the actual killing. What was important to the Durai was a photograph of himself holding the gun and standing over the tiger's carcass. अंत में वह जो ब्रिटिश रूलर था, जब हंटिंग की परमिशन नहीं मिली तो अपना जो सेवक अटेंडेंट था, Durai means attendant, उससे कहा वह गो एंड इन्फॉर्म महाराजा दैट ही वुड ओनली स्टैंड बिसाइड द कारकास ऑफ द टाइगर। कारकास मींस डेड बॉडी, किसी की भी आदमी की, जीव जंतु की मरी हुई बॉडी को CRC कारकास कहते हैं। तो कहा कि मैं सिर्फ मरे हुए बाघ के बगल में खड़े होकर के अपना फोटो खिंचाऊंगा महाराज से, बस इतना तुम बतला दो, उसके बाद और कोई जरूरत नहीं है तुम्हें कहने की, सिर्फ वो मार दे, मैं उस टाइगर के बगल में खड़ा होकर फोटो खिंचा लूंगा जब उसे इतनी प्रॉब्लम है तो। लेकिन मुझे शौक है फोटो खिंचाने का, मुझे भी मरे हुए टाइगर के बगल में खड़े होकर फोटो खिंचाना है। दिस मैसेज वाज सेंट बाय द ब्रिटिश हाई रैंक ऑफिसर थ्रू हिज Durai दैट इज अटेंडेंट टू द महाराजा ऑफ प्रतिबंधपुरम। बट द महाराजा वुड नॉट एग्री वेंट टू हिज दिस प्रपोजल। लेकिन महाराजा फिर भी नहीं तैयार हुआ। इफ ही रिलेंटेड मींस उदासीन, नॉट इंटरेस्टेड, अनदेखा कर देना।
व्हाट वुड ही डू इफ अदर ब्रिटिश ऑफिसर्स टर्न्ड अप फॉर टाइगर हंट्स। महाराजा कहा कि ठीक है, अगर बाय द वे मैं इस तरह से परमिट कर भी दूं आपको, इफ सपोज इफ आई वुड परमिट यू देन व्हाट वुड बी इफ नेक्स्ट ऑफिसर वुड कम, देन आई शैल हैव टू परमिट हिम आल्सो, मीन्स आपके बाद उनको फिर उनको, तब तो मेरा सपना ये अधूरा रह जाएगा, मैं तो मर ही जाऊंगा सो मैं टाइगर से, सो नहीं पूरा कर पाऊंगा। तो ब्रिटिश ऑफिसर टर्न ऑफ फॉर टाइगर, महाराजा डोंट एग्री व्हेन द प्रोजर इफ ही टर्न बिकॉज ही प्रिवेंटेड अ ब्रिटिश ऑफिसर फ्रॉम फुलफिलिंग हिज डिजायर, द महाराजा स्टूड इन डेंजर ऑफ लूजिंग हिज किंगडम इटसेल्फ। तो कह रहा है कि चूंकि उसने एक ब्रिटिश रूलर को मना किया था शिकार करने से, अब इस वजह से अंग्रेजों का राज था, उसका साम्राज्य खतरे में पड़ गया, उसकी जान अटक गई, अब तो साम्राज्य गद्दी। द महाराजा एंड द दीवान हेल्ड डेलीबरेशन ओवर द इशू। डेलीबरेशन मीन्स डीप मेडिटेशन, डीप थिंकिंग, पॉन्डरिंग, गहन विचार विमर्श जिसे कहते हैं आपस में, मंत्रणा। बोलो कि केरी ब्रिटिश रूलर नाराज हो गया ससुर अब होगा। द महाराजा एंड द दीवान हेल्ड डेलीबरेशन ओवर द इश्यू, एज अ रिजल्ट परिणाम स्वरूप अ टेलीग्राम वाज डिस्पैच फोर्थविथ टू अ फेमस ब्रिटिश कंपनी ऑफ ज्वेलर्स इन कलकत्ता। अंत में उस ब्रिटिश अधिकारी को मनाने का एक आइडिया इन लोगों को सुझा, वो आइडिया था कि बाहर से डिस्पैच मींस टू सेंड, जैसे आपको पोस्ट करते हो लेटर ना, वो पोस्ट को, पोस्ट का सिनोनिम से डिस्पैच होता है, तो वह डिस्पैच मतलब एक टेलीग्राम भेजा गया कलकत्ता के एक बहुत बड़े ज्वेलरी को कि तुम गहने लेकर आओ, क्योंकि महाराज थे, ज्वेलरी दौड़ा दौड़ा लेकर आता हिंद के राज्य प्रतिबंधपुरम में, ऐसा हुआ भी। सेंड सैंपल्स ऑफ एक्सपेंसिव डायमंड रिंग्स ऑफ डिफरेंट डिजाइन, और कहे ये कि तुम डायमंड रिंग अलग अलग डिजाइन के जल्दी से भेजो हमारे पास, महाराज कहे उस ज्वेलर से। सम 50 रिंग्स अराइव्ड, और चूंकि महाराज का आदेश था 50 रिंग पटाक से चले आए तड़ातड़। द महाराजा सेंट द होल लॉट टू द ब्रिटिश ऑफिसर्स गुड लेडी, एंड में ब्रिटिश ऑफिसर की भद्य सभ्य सरी खूबसूरत सी वाइफ को महाराज ने डायमंड की जितनी 50 रिंग्स आई थी सभी रिंग्स भेज दिए। एक्सपेक्टेशन क्या थी कि एक आध दो ले लेंगी, बाकी तो वापस करेंगी ना। द किंग एंड द मिनिस्टर एक्सपेक्टेड, देखो कह रहा है, द दुरासानी टू चूज वन आर टू रिंग्स एंड सेंड द रेस्ट बैक। उन लोगों को यह उम्मीद थी कि अरे ऑफिसर की बीवी है, दो नहीं चार नहीं पांच लेगी, बाकी 45 भेज देगी, दो चार पांच का कम पैसा होगा दे दिया जाएगा, बाकी वापस कर दिया जाएगा। विद इन नो टाइम, बिना समय गवाए, एट ऑल द दुरासनी सेंट हर रिप्लाई, और जो ही रिंग पहुंची तो ही वाइफ जो थी दुरासनी मीन्स वाइफ ऑफ द ऑफिसर गुड लेडी, वह थैंक्स का मैसेज भेजी कि महाराज वेरी वेरी लॉट ऑफ थैंक यू, नाउ यू आर सेफ, माय हस्बैंड वुड नॉट कॉज नो हार्म टू यू एंड योर किंगडम। वह बोली धन्यवाद पत्र भेजी और कहीं कि गिफ्ट के लिए धन्यवाद, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी ना, हमारे पतिदेव आपका शिकार करने जाएंगे, आपके राज्य का ना, आपके टाइगर का ना, और आपका। इन टू डेज अ बिल फॉर 3 lakhs ऑफ रुपीज केम फ्रॉम द ब्रिटिश ज्वेलर, और 2 दिन बाद जब डायमंड रिंग नहीं गई तो 2-3 lakh का जो है बिल आ गया महाराज को कि 2 lakh का। बताइए प्रतिभा, ये महाराजा 18th century के है, उस समय का 2 lakh का बिल महाराज को आ गया कि आपने डायमंड रिंग जो मंगाया है वो 2 lakh का है, भेजिए। द महाराजा वाज हैप्पी दैट दाउ ही हैड लॉस्ट 3 lakh ऑफ रुपीज, ही हैड मैनेज्ड टू रिटेन हिज किंगडम, बट महाराजा वाज हैप्पी दैट ही हैड सेव्ड हिज किंगडम फ्रॉम द एंगर ऑफ द ब्रिटिश रूलर, दाउ ही हैड टू पे टू फिल अप द 3 lakh रुपीज इन द प्लेस ऑफ द 50 डायमंड रिंग्स विच वेयर नाउ इन द पोसेशन ऑफ द गुड लेडी ऑफ द ऑफिसर। थ्रू दिस वे स्टूडेंट्स, टूडे आई कंप्लीट हियर 3rd part एंड part 4th विल स्टार्ट टुमारो। ओके, हाफ आवर रिकॉर्डिंग हैज बीन डन, सो योर पीरियड कंप्लीट्स हाफ एन आवर, टुमारो वी शैल स्टार्ट part 4th page number 12। ओके।
थैंक यू।